ये सारी फिश तैयार है और रेडी थी चुकी है और असें को नींबू ला दें तो बाद में वाली फिश बिल्कुल तैयार है। तो सारे तकरीबन सारे खाने तैयार हैं इंशाल्लाह। आज की अंदर में वीडियो के तो चलो जी आज की फिश तैयार है। इन बात सब इजाज़त दे ना फिश से अपना ख्याल रखें। लाइक शेयर कमेंट कर इंतज़ार होंगे। अपना ख्याल रखें। तो अल्लाह हाफ़िज़।